नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू माई चैनल। आज आप दोस्तों हैप्पी फोर्जिंग्स लिमिटेड शेयर के बारे में जानकारी लेकर आया हूं। दोस्तों शेयर दोस्तों अभी फिलहाल 990 रुपीज़ में कंपनी ट्रेड करी। इस कंपनी में लास्ट ट्रेडिंग जिस पर 1.71% की गिरावट यहाँ पर देख मिला था। लास्ट 5 डेज़ में 1.72% गिरावट, लास्ट 1 मंथ में 8.40% गिरावट, लास्ट 6 मंथ में भी 18% गिरावट था, लास्ट 1 ईयर में 3.96% गिरावट था। इस कंपनी पिछले 5 साल 2023 दिसंबर में कंपनी मार्केट में लिस्टेड हुआ था 1029 रुपीज़। बट इस कंपनी दोस्तों 2024 अगस्त तक 1269 रुपीज़ तक भी कंपनी जा चुका था। बट वहाँ से कंपनी कंटिन्यूसली गिरावट होकर अभी फिलहाल देखे तो 990 रुपीज़ में ट्रेड करे। इस कंपनी की मार्केट कैप है 9354 करोड़ की मार्केट कैप, बुक वैल्यू रुपीज़ 182 रुपीज़, ROE 18.7%, फेस वैल्यू रुपीज़ 2 रुपीज़, डिविडेंड यील्ड 0.40। इस कंपनी का प्रॉफिट 2023 मार्च में 280 करोड़ का प्रॉफिट था, वहाँ से इंक्रीज होकर 2024 मार्च तक 324 करोड़ तक इस कंपनी का प्रॉफिट भी यहाँ पर इंक्रीज हो चुका है दोस्तों। ठीक है, इस कंपनी की सेक्टर है दोस्तों क्या है, कास्टिंग, फॉर्जिंग एंड फास्टनर सेक्टर में इस कंपनी काम करते हैं दोस्तों। ठीक है, आप लोग सोच कर निवेश कीजिए। हम तो वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए वीडियोस बनाता हूँ दोस्तों। ठीक है, आप लोग सोच कर निवेश करना पड़ेगा इस कंपनी पर निवेश करने के टाइम दोस्तों। ठीक है, आप लोग सोच कर निवेश कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।